ना जाने क्यों मन में ख्याल आया बनारस घूमने का। हाँ वही जिसे वाराणसी कहते हैं और काशी भी, जिसे दुनिया का सबसे पुराना शहर भी कहते हैं। जिस शहर के इतने नाम हों, जिन शहर की तंग गलियों से होकर रास्ते खुलते हों एक अलग ही जहाँ के, तो उस शहर के कितने रूप होंगे, रंग होंगे। तो फिर क्या था, बैग पैक तैयार हुआ और निकल पड़े बनारस और पहुंच गए अपने हॉस्टल। ये देखिए गाइस, लेकिन वहां पहुंचते ही कुछ निराश सा हुआ, क्योंकि दिखे तो कई रंग, लेकिन कुछ ऐसा दिखा जिसकी उम्मीद कम थी। मणिकर्णिका घाट पे, और हमारे पीछे का आप नज़ारा देख रहे हैं किस तरह गंगा, शहर में हर तरफ पानी ही पानी, हर घाट जलमग्न। और ये जो हमारे पीछे आप देख रहे हैं, ये है दशाश्वमेध घाट, और जहाँ की शाम की आरती काफ़ी प्रसिद्ध है। दूर दूर से लोग आते हैं यहाँ की आरती देखने के लिए, लेकिन इस वक्त आरती बंद है। और पानी की हालत देख रहे हैं, घाट का पानी चेक करते हुए हम आ रहे हैं। और अब हम आ पहुँचे हैं हरिश्चंद्र घाट। और ये हरिश्चंद्र घाट की हालत, वही हाल यहाँ का भी है। तो कुल मिला करके घाट घूमना तो व्यर्थ। कुछ निराश तो हुआ, सोचा फिर कभी आएंगे और घूमेंगे बनारस। लेकिन एक बात तो समझ आई कि काशी घूमना है तो पहले उसे समझना होगा। और समझने के लिए उसे महसूस करना होगा। नहीं नहीं, इधर में डेड बॉडी फैमिली, डेड बॉडी वाले हैं। अच्छा। आप वहाँ बोट से जाइए तब रिकॉर्डिंग होगा। अच्छा, क्यों लोगों को यहाँ मरने के लिए आने में भी खुशी और सुकून मिलता है। फिर समझ में आया कि ये मरते ही कहाँ हैं, इन्हें तो मोक्ष की प्राप्ति होती है, काशी लाभ की। अब सबकी अलग कहानी है, एक अलग दास्तान है। जैसे ये ब्लू लस्सी आपसे आप बताइएगा तब ना हम जानेंगे कि हाँ। अब बनारस आए हैं तो ब्लू लस्सी तो बनती है, और यहाँ आने के बाद आप बनारस की छाप ले करके जाएंगे और अपने निशान दे करके जाएंगे। वो कैसे, आइए आपको दिखाते हैं कैसे। ये वॉल पे देखिए, जो यहाँ विजिट किए हैं वो अपना लगाते हैं। जो ना कि भारत में ही बल्कि साउथ कोरिया तक फेमस है, और जिसे नेशनल जियोग्राफिक तक ने मशहूर होने में काफ़ी साथ निभाया। जो भी देखा, जैसा भी देखा, वो आपके साथ इस वादे के साथ साझा कर रहा हूँ कि चंद दिनों बाद फिर से आऊँगा लौट कर, फिर हर उस नज़ारे से रूबरू कराऊँगा जो मैं देखना चाहता था और आपको दिखाना चाहता था। क्योंकि ये है काशी, जहाँ न केवल धर्म बल्कि बहुत कुछ है देखने और एहसास करने को। विश्वनाथ मंदिर का 4 नंबर गेट आपके सामने, और अब यहीं से हम और आगे करते हैं। अब समय आ गया है बनारस को अलविदा कहने का, और फिर आएंगे
बारिश जब खत्म हो जाएगी सर्दी शुरू हो जाएगी। तो इस सफ़र में जो हमारे साथ में रहे उनसे आपको मिलवाते हैं। उन्होंने बहुत अच्छे से हमको बनारस घूमने में और अलग अलग जगहों जाने में मदद करी। वो हमारे दीपक हैं। कभी भी बनारस आइए, मिलिए, बहुत ही बढ़िया आदमी है और बहुत अच्छे से हमको बनारस घुमाया, दिखाया हर चीज़ को। तो चलिए कि बनारस की जर्नी यहीं पर ख़त्म करते हैं और किसी नए शहर में नई जगह पर फिर से मुलाकात होगी।